ਲਾਗੂ ਤੇ ਕਰੀਏ ਬੇ ਗੱਲਾਂ ਤੇ ਕਰੀਏ ਬੇ ਸੱਚੇ ਰੱਬ ਕੋ ਡਰੀਏ ਬੇ ਗੱਲ ਸੁਣ ਚੱਲਿਆ ਛਾਵਾਂ ਦੇ ਨਾਵਾਂ ਛੱਡੀਆਂ छल्ला पंजाब का एक फेमस लोकगीत है जिसे सबसे पहले 1977 में गाया था पाकिस्तान के एक फेमस सिंगर उस्ताद इनायत अली खान ने। उनके बाद बहुत से सिंगर हैं जो इस गाने को गा चुके हैं। जिसमें से एक नाम सिद्धू मूसेवाला का भी है, लेकिन सिद्धू ने इस गाने को ऑफिशियली नहीं गाया बल्कि विदाउट म्यूजिक विदाउट ऑटो ट्यूनिंग के साथ गाया था, जिसका ओरिजिनल क्लिप ये है। छल्ला बेरी ओए बूहे बे पतन माहिदा दूरे बे जाना पहले पूरे बे गल सुन छल्लिया तोला बे कादा पाने रोला। अभी हाल ही में सिद्धू की इसी आवाज के साथ मिक्स एंड मास्टर करके बेहतरीन म्यूजिक के साथ इस गाने को तैयार किया है जोश सिद्धू ने। इस गाने का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। दोस्तों, ये गाना एक सच्ची और दर्द भरी घटना पर आधारित है, लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले ये लिरिक्स आपको अच्छे से समझ आ जाए इसके लिए जो इस गाने के पीछे की कहानी है, या ये कहें कि जो एक सच्ची दास्तां है इस गाने के पीछे, वो आपको बताना चाहूँगा। तो एक समय की बात है, पंजाब के तरन तारण डिस्ट्रिक्ट के अंतर्गत आने वाले हरी के पत्तर नाम के इलाके में एक जल्ला नाम का मल्लाह रहता था, जो अपनी नाव के जरिए लोगों को सतलुज नदी के आर पार ले जाने का काम करता था। उसके घर एक पुत्र ने जन्म लिया और उसका नाम रखा गया छल्ला। इकलौता बेटा होने के कारण जल्ले ने उसे बड़े ही लाड और प्यार से पाला, लेकिन 4-5 साल की उम्र में ही छल्ले की माँ चल बसी। फिर जल्ला मल्लाह अपने बेटे को भी काम पर साथ लेकर जाने लगा। एक बार जल्ले की तबीयत कुछ खराब थी तो उसने सवारियों को ले जाने से मना कर दिया। सवारियों ने कहा कि वो अपने बेटे को कहे कि उन्हें नदी के पार छोड़ आएगा। पहले तो जल्ला मल्लाह ने मना किया, लेकिन फिर सवारियों के ज़्यादा जोर देने पर उसने छल्ले को भेज दिया। लेकिन अफसोस की छल्ला कभी वापस लौट कर नहीं आया। उस दिन सतलुज नदी के पानी में अचानक उफान आ जाने की वजह से सभी सवारियों समेत छल्ला भी पानी के बहाव में बह गया। जल्ला देर शाम तक अपने बेटे का इंतजार करता रहा। गांव वाले भी वहां पहुंचे और अगले दिन छल्ले को ढूंढने की काफ़ी कोशिश भी करी, लेकिन अफसोस की छल्ले का कहीं कुछ पता नहीं चला। जल्ले मल्लाह को बेटे की जुदाई का ऐसा सदमा लगा कि वो पागल सा हो गया और अक्सर नदी के पास बैठा ये गाना गाया करता था। या ये कहें कि उस समय जल्ला मल्लाह के अपने बेटे की तड़प में मुंह से निकले हुए दर्द भरे बोल थे ये, जिसने बाद में गाने का रूप ले लिया। जल्ला काफ़ी समय तक अपने पुत्र वियोग में दिन गुजारता रहा और एक समय बाद वो उस जगह को छोड़ पाकिस्तान के गुजरात में जाकर रहने लग गया, जहाँ कुछ समय बाद उसकी मौत हो गई और इस तरह जल्ले की इस दर्द भरी दास्तां का अंत हो गया। इसी जगह पर जल्ला मल्लाह की समाधि भी बनी हुई है। दोस्तों, अगर ये कहानी आपके दिल को छू गई हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। फिलहाल आगे जानते हैं कि इस गाने का हिंदी में मतलब क्या है। गाने के स्टार्टिंग में सिद्धू के लिए कुछ लाइंस बोली गई हैं कि अंबरां तो पार जाके रूहां वापस आउंदियां ने, किथे है टिब्बियां दा पुत जूहां मूसे दियां करलौंदियां ने, क्या आसमान के पार जाकर कभी रूहें वापस आती हैं, कहाँ है टिब्बों का बेटा मूसा गांव की गलियां चिल्लाती हैं। कुछ समतल ज़मीन के बीच की उबड़ खाबड़ ज़मीन को टिब्बा बोला जाता है। सिद्धू का मूसा गांव भी इसी ज़मीन का हिस्सा है। ओ दिलदानी माड़ा एक वार जे आके गाजें और अब्बा सब कुछ वार दिए जे एक साडा भाई वापस आ जाए। दिलदानी माड़ा एक बार आकर अगर तू ये गा दे, मेरे रब तुझ पर मैं सब कुछ कुर्बान कर दूँ अगर एक बार हमारा भाई वापिस आ जाए तो। ओ जावो नी कोई मोड़ लियावो नी मेरे नाल गया आज लड़के, ओ अल्लाह करे जे आ जावे सोना देवा जान कदमा विच तरके। जल्ला मल्लाह अपने बेटे को याद करता हुआ कहता है कि कोई जाओ और उसे मोड़ कर वापिस ले आओ, मेरे साथ वो आज लड़कर गया है, अल्लाह करे अगर मेरा सोना मेरा छल्ला एक बार वापिस आ जाए तो मैं अपनी जान निकाल कर तेरे कदमों में रख दूँ।
ओ छला बेरी ओए बूरे वे वतन माहिदा दूरे वे जाना पहले पूरे वे गल सुन छल्या टोला वे कादा पाना ही रोला। छल्ले को बोल रहा है कि तू बेर के पेड़ पर निकले हुए फूल की तरह है, मतलब फल बनने से पहले जो पेड़ पर कुछ फूल लगते हैं तो उसकी तरह है, मतलब काफ़ी छोटी उम्र का है। मेरे माही का वतन दूर है, मतलब छल्ला उसे छोड़कर इस दुनिया से चला गया था, इसलिए बोल रहा है कि तू अभी मेरे से बहुत दूर है। तुझसे पहले मुझे जाना था, मतलब इस दुनिया से तुझसे पहले मुझे जाना था। मेरी बात सुन छल्ले, तू इतना बवाल क्यों कर रहा है। नेक्स्ट लाइन है, छल्ला गल दी वे गानी वे तुर गए दिलां दे जानी वे साडी दुखां दी कहानी वे आके सुन जा टोला वे कादा पाना ही रोला। छल्ले तू गले की गानी की तरह है, सब दिलों के जानी दूर चले गए हैं, मतलब पहले उसकी पत्नी का देहांत हो जाता है, फिर उसका बेटा उसकर छोड़कर चला जाता है, इसलिए यहाँ बोला गया है कि सब दिलों के जानी दूर चले गए, हमारी यही दुखों की कहानी है, तू आकर इसे सुन जा, ज़्यादा बवाल क्यों कर रहा है। ओ छल्ला खूह ते तरिए वे गल्ला मूँह ते करिए वे सच्चे रब तो डरिए वे गल सुन छल्या कावां वे मावां ठंडियां छावां। छल्ले को बोल रहा है कि मुझे कुएं पर आकर मिल, आजा वहां आमने सामने बैठकर हम बातें करेंगे, उस सच्चे रब से हमें हमेशा डरना चाहिए। बात सुन छल्ले, माइक ठंडी छाँव की तरह होती है। जावे सोना ओ ते मां जान कदमा विच तरे के ओ तेरी ओए पूरे बे वतन माहिदा पूरे बे जाना पहले पूरे बे गल सुन छलिया टोला वे ओ तो का नहीं ओला ओ छल्ला कन दियां डंडियां छल्ला कन दियां डंडियां छल्ला कन दियां डंडियां छल्ला कन दियां डंडियां हो सारे पिंड विच बंडियां।